हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ एसके और टेक्नो सेंस में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम ये फोसी ऑडियो का BT20A प्रो ये इस क्लास डी ग्रुप का एम्पलीफायर का साउंड टेस्ट करने वाले हैं। और इस एम्पलीफायर पे जो आईसी यूज हुआ है वो है TPA3255। ये क्लास डी ग्रुप का एक एम्पलीफायर है। इसका जो मैक्स पावर है वो है 300 वाट प्लस 300 वाट। तो फ्रेंड्स, इस एम्पलीफायर का आज हम साउंड टेस्ट करने वाले हैं। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा। और जो फ्रेंड्स आज मेरे चैनल पर नया आया है, आप सब प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों मैं साउंड सिस्टम रिलेटेड ऐसे ही बहुत सारे वीडियो अपने चैनल पे बनाता रहता हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे जो ये स्पीकर मैं इस एम्पलीफायर पे यूज़ कर रहा हूँ, इस स्पीकर के बारे में तो मेरे जो पुराने सब्सक्राइबर हैं उन लोगों को पता है। तो यहाँ पे देखिए, ये एक 10 इंच का वूफर है, 120 mm मैग्नेट इस पे है। और ये 5 इंच का मिड रेंज है। और ये 4 इंच का सिल्क डूम ट्विटर है, जिसका सिल्क साइज है 1 इंच। तो ये स्पीकर यानी अब पर चैनल पे मैं 100 वाट प्लस 100 वाट 200 वाट का लोड इस एम्पलीफायर पे मैं दे रहा हूँ। तो चलिए देखते हैं इस एम्पलीफायर का साउंड क्वालिटी कैसा है। तो फ्रेंड्स, साउंड टेस्ट के लिए मैं फर्स्ट टाइम यहाँ पे इसको थोड़ा एडजस्ट कर लेता हूँ। तो मैं यहाँ पे ट्रिबल को इतना ही देता हूँ 70% के करीब, और बेस को मैं 70% देता हूँ, और मेन वॉल्यूम कंट्रोल को मैं फ्रेंड्स यहाँ पे 50% के ऊपर ही रखूँगा। चलिए, ये हम इस प्रकार से इसका सेट कर लिया हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं अब इस एम्पलीफायर का साउंड क्वालिटी कैसा है। तो फ्रेंड्स, ये था फोसी ऑडियो का BT20A प्रो इस एम्पलीफायर का साउंड टेस्ट। और आप सबको इस एम्पलीफायर का साउंड क्वालिटी कैसा लगा, अपना वैल्यूएबल राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। और फ्रेंड्स, इस एम्पलीफायर के बारे में और भी फुल डिटेल्स मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन पे दे रहा हूँ, आप जाकर ज़रूर एक बार चेक कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप सबको ज़रूर पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ मेरा इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं किसी ऐसे ही टेक्नोलॉजी रिलेटेड नए वीडियो पे। तब तक आप सब सुरक्षित रहे, खुश रहे। जय हिंद।